सत श्री अकाल दोस्तों, ये टाटा इंडिको 2011-12 मॉडल। मॉर्निंग च लेट स्टार्ट प्रॉब्लम प्लस इंजन नॉकिंग। ये देखो तुहानू दिखाने हीटर वाली लाइट ऑन नहीं हो रही। ये देखो फिर दोबारा स्विच कट के तुहानू दिखाने स्विच ऑन, हीटर वाली लाइट ऑन नहीं हो रही। गड्डी हुण तो गर्म तो स्टार्ट हो जाती, मॉर्निंग स्टार्टिंग प्रॉब्लम आती है। इंजन नॉकिंग, इंजन की आवाज़ तुहानू दिखा दें। इंजन की आवाज़ कितनी नॉकिंग है दोस्तों। ਇਹਦਾ ECM ऑन नहीं हो रहा, रेडिएटर फैन नहीं चल रहा। तुहानू दिखा दें प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर ली है, फ्यूज चेक करांगे ECM वाले। दोस्तों 10 एम्पेयर का फ्यूज उड़िया होया, चेंज करांगे। गड्डी बंद करदा फिर तुहानू आवाज़ दिखाउंदा। फ्यूज मेरे को 10 एम्पेयर का नहीं पिया, 20 एम्पेयर दे लावांगे दोस्तों। ECU डाइड मॉड्यूल का फ्यूज है। हुण तुहानू दिखा रहे हैं दोस्तों, अंदर हीटर वाली लाइट भी आन लग जाएगी। ये देखो देखो दोस्तों, इंजन की आवाज़ भी नॉर्मल हो गई है, इंजन नॉकिंग करना हट गया। ये टाटा इंडिगो 2011-12 मॉडल। ठीक है दोस्तों।